लोग समझते हैं कि कुत्ते ज्यादा लॉयल होते हैं और बिल्लियां बस खुद में रहने वाली होती हैं, लेकिन साइंस कुछ और ही कहती है। रिसर्चर्स ने बिल्लियों को ऑब्जर्व किया। पहले उन्हें अकेला छोड़ा गया और फिर जब वो अपने इंसान के पास वापस आए तो ज्यादातर बिल्लियों ने सिक्योर अटैचमेंट दिखाया। बिल्ली आपके पास हो तो पीसफुल होती है और जब आप नहीं हो तो वो स्ट्रेस फील करती है, बिल्कुल वैसे ही जैसा एक बच्चे का अपने पेरेंट्स से होता है। यानी आपकी बिल्ली आपको सच में अपनी फैमिली समझती है। और अगर आपकी बिल्ली आपके पीछे पीछे चलती है, आपके साथ सोती है या बस क्वाइटली आपको देखती रहती है, तो समझ लीजिए वो आपसे प्यार करती है और आप ही उसकी फैमिली हैं। तो अगली बार कोई कहे कि कुत्ते बिल्लियों से ज्यादा लॉयल होते हैं, इस वीडियो उसे जरूर भेजें और आप बताइए आपकी बिल्ली अपनी प्यार कैसे दिखाती है, कमेंट में जरूर बताएं।